रोहान भाई देखे मैं तोते लाया हूँ। देखो अब्दुल्ला, अल्लाह ताला ने जानवरों को ना हमारे लिए पैदा किया है ताकि हम इनसे फ़ायदा उठा के एक बेहतर लिविंग इन्वायरमेंट बना सकें। लेकिन दैट डजंट मीन कि वी कैन डू एनीथिंग विद देम। वी कैन डिमोलिश देयर राइट्स, लिविंग राइट्स। हर जानवर की एक नेचुरल लिविंग होती है। जो परिंदा है, ख़ास तौर पे ये उड़ने वाले, इनके पर हैं, ये उड़ना जानते हैं, उड़ना चाहते हैं, ये उनका लिविंग स्टाइल है। तो व्हेन यू आर कीपिंग सच एनिमल्स, देयर हैज़ टू बी सम सॉलिड रीज़न बिहाइंड इट। लेट मी टेल यू वांट टू ईट दिस, यू कैन ऑब्वियसली। तो आप इसे रख सकते हो। आपने इनके अंडे खाने, तो ऑब्वियसली यू कैन कीप इट। यू कैन मेक यूज़ फ्रॉम देम, इससे कोई फ़ायदा उठा सकते हो, आप इन्हें रख सकते हो। साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट के लिए भी इन्हें रखा जाता है कि अगर कोई पेशेंट जो है वो मेंटली स्टेबलाइज नहीं हो रहा और किसी जानवर से उसको मेंटल स्टेबिलिटी मिल रही है, तो ऑब्वियसली यू कैन कीप देम। जानवर की नस्ल जो है वो ख़त्म हो रही है, दे आर गेटिंग इंडेंजर्ड। पॉपुलेशन को बढ़ाने के लिए उसको एक ऐसा इन्वायरमेंट दे रहे हो कि जिससे उसकी तादाद में इजाफा हो और वी एज अ ह्यूमन कैन मेक बेटर यूज़ फ्रॉम दैट पर्टिकुलर एनिमल। तो ये पूरा पॉपुलेशन का प्रोसेस आप करना चाह रहे हो, इट्स अ ह्यूज एजेंडा। तो ये भी एक सॉलिड रीज़न है। दरख्त उठाने हो ना तो हाथी को भी पाला जा सकता है। रोहान भाई इनका तो इन्वायरमेंट ही नहीं है, इनको तो चील कौवे खा जाएंगे अगर उड़ा दिए तो। देखो अब्दुल्ला, जानवरों में जो नेचुरल सर्वाइवल इंस्टिंक्ट्स है ना, वो हमसे कहीं ज़्यादा है। और अल्लाह ताला पूरी कायनात को संभाले हुए है, वो पालनहार है। तो अगर ये सोच के तुम इनकी फितरती कैपेबिलिटी से इन्हें रोक रहे हो, यानी उड़ने से रोक रहे हो, ब्रो यू आर सैडली मिस्टेकन। उनको उड़ने दो, दे विल मेक देयर वे। नेचर फाइंड्स इट्स वे।